वेलकम बैक स्टूडेंट्स, वील कंटिन्यू फ्रॉम वे वी हैड लेफ्ट चैप्टर टू सेक्टर्स ऑफ द इंडियन इकोनॉमी एंड वील कंटिन्यू फ्रॉम राइजिंग इम्पोर्टेंस ऑफ द टर्शरी सेक्टर इन प्रोडक्शन। ओवर द 40 ईयर्स बिटवीन 1973-74 एंड 2013-14, while production in all the three sectors has increased, it has increased the most in the tertiary sector. As a result, in the year 2013-14, the tertiary sector has emerged as the largest producing sector in India, replacing the primary sector. Why is the tertiary sector becoming so important in India? There could be several reasons. First, in any country, several services such as hospitals, educational institutions, post and telegraph services, police stations, courts, village administrative offices, municipal cooperation, defense, transport, banks, insurance companies, etc. are required. These can be considered as basic services. In a developing country, the government has to take responsibility for the provision of these services. Second, the development of agriculture and industry leads to the development of services such as transport, trade, storage, and the like. As we have already seen, greater the development of the primary and the secondary sectors, more would be the demand for such services. Third, as income level rises, certain sections of people start demanding many more services like eating out, tourism, shopping, private hospitals, private schools, professional training, etc. You can see this change quite sharply in cities, especially in big cities. Fourth, over the past decade or so, certain new services such as those based on information and communication technology have become important and essential. The production of these services has been rising rapidly. In chapter 4, we shall see examples of these new services and the reasons for their expansion. However, you must remember that not all the service sector is growing equally well. Service sector in India employs many different kinds of people. At one end, there are a limited number of services that employ highly skilled and educated workers. At the other end, there are a very large number of workers engaged in services such as small shopkeepers, repair persons, transport persons, etc. These people barely manage to earn a living, and yet they perform these services because no alternative opportunities for work are available to them. Hence, only a part of this sector is growing in importance. You shall read more about this in the next section. तो हम क्या देखते हैं कि 1973-74 में और 2013-14 में एक बहुत बड़ा चेंज हम देखते हैं। और चेंज क्या देखते हैं, हम देखते हैं कि टर्शरी सेक्टर में बहुत ज़्यादा प्रगति हुई है।
1973-74 में इंडियन इकोनॉमी काफ़ी छोटी थी, लेकिन 2013-14 में ये काफ़ी जीडीपी और प्राइमरी सेकेंडरी जो है सेक्टर्स जो है इन्होंने बहुत बड़ी छलांग लगा दी। लेकिन सबसे बड़ी छलांग लगाई, सबसे ज़्यादा तरक्की हुआ है टर्शरी सेक्टर में। और ऐसा क्यों हुआ है कि टर्शरी सेक्टर इतना इम्पोर्टेंट कैसा हो गया इंडिया में? इसके कई कारण हैं। सबसे पहला तो किसी भी देश में हॉस्पिटल्स, एजुकेशनल इंस्टीट्यूशन, पोस्ट ऑफिस, टेलीग्राफ सर्विस, पुलिस स्टेशन वगैरह वगैरह, इनकी बहुत ज़्यादा आवश्यकता होती है। ये सब बेसिक सर्विस प्रोवाइड करते हैं, और ख़ास करके डेवलपिंग कंट्रीज़ में इनकी जिम्मेदारियाँ तो और भी बढ़ जाती है। दूसरी बात, अगर एग्रीकल्चर में इम्प्रूवमेंट आया, खेतीबाड़ी में इम्प्रूवमेंट आता है, तो ये जो इम्प्रूवमेंट है, ये जो डेवलपमेंट है खेतीबाड़ी का, ये सेकेंडरी और टर्शरी सेक्टर को भी बढ़ावा देता है। जितना प्राइमरी सेक्टर और सेकेंडरी सेक्टर बढ़ेगा, उससे कई गुना ज़्यादा टर्शरी सेक्टर बढ़ेगा। तीसरी बात, जब लोगों की इनकम बढ़ जाती है, लोगों के पास पैसा आना चालू हो जाता है, तो लोग उस पैसे को खर्च करना चालू करते हैं। और खर्च कैसे करते हैं? वो और सर्विसेज डिमांड करते हैं, जैसे घर से बाहर जाएंगे, होटल होटल में खाना खाएंगे, घूमने के लिए चले जाएंगे, टूरिज्म के लिए चले जाएंगे, शॉपिंग चले जाएंगे, अच्छे हॉस्पिटल में अपना इलाज करवाएंगे, प्राइवेट स्कूल में बच्चों का एडमिशन कराएंगे, प्रोफेशनल ट्रेनिंग वगैरह दिलवाएंगे। तो इस प्रकार से हम क्या देखते हैं, जब लोगों के पास में पैसा आता है, तो वो पैसे को सर्विसेज में लगाते हैं। जितना पैसा आएगा, वो उतना वो बेहतर और बेहतर सर्विस चाहते हैं। तो खास करके जो शहरों में जो तब्दीली होती है, जो चेंजेस आते हैं, खास करके बड़े बड़े शहरों में आप देखते हैं कि बहुत सारा जो पैसा जो है वो स्पेशल सर्विसेज की तरफ बढ़ जाता है। चौथी बात, पिछले 10 सालों में हमने क्या देखा है कि इंफॉर्मेशन और कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी में बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट इम्प्रूवमेंट आ गए हैं। ये ज़्यादा इम्पॉर्टेंट बन गए, ज़्यादा एसेंशियल हो गए। आज हम मोबाइल फ़ोन या आज हम इंटरनेट के बगैर की दुनिया हम सोच ही नहीं सकते। आज से कुछ साल पहले ना मोबाइल फ़ोन्स थे, ना इंटरनेट वगैरह हुआ करता था। तो जब ये नए नए चेंजेस आ रहे हैं, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी में आ रहे हैं, तो सर्विसेज में भी बहुत सारी इम्प्रूवमेंट आते हैं। इसके बारे में हम डिटेल में चैप्टर नंबर फोर में हम इसके बारे में डिटेल में पढ़ेंगे। तो ये चार मेन कारण हैं जिसकी वजह से सर्विस सेक्टर्स में इतना इम्प्रूवमेंट आया है, और सर्विस सेक्टर एक देश के जीडीपी का अहम हिस्सा बन जाता है। हमें एक बात पर यहाँ पर और ध्यान देना है कि ज़रूरी नहीं कि सभी जो सर्विस सेक्टर्स हैं एक जैसे बढ़ते हैं। कुछ कुछ सर्विस सेक्टर्स इंडिया में जो हम देखते हैं कि अलग अलग प्रकार के लोगों को इसमें एम्प्लॉयमेंट मिलता है। एक तरफ ऐसी संस्थाएं होती है जहां पर जो हाईली स्किल्ड और एजुकेटेड वर्कर्स होते हैं उनकी संख्या बहुत कम होती है, और दूसरी तरफ ऐसी संस्था है जहां पर अनस्किल्ड लेबर और जो कम पढ़े लिखे जो लोग हैं वहां पर उनकी संख्या बहुत ज़्यादा होती है। जैसे कि छोटे छोटे दुकान जो होते हैं, शॉपकीपर्स जो होते हैं, दुकानदार, फिर जो रिपेयर पर्सन होते हैं, नल सुधारने वाले, गाड़ियाँ सुधारने वाले, ट्रांसपोर्ट ड्राइवर्स, रिक्शा चलाने वाले, ये एक बहुत बड़ी संख्या में हमको बड़े बड़े शहरों में दिखाई देते हैं। ऐसे लोग बड़े मुश्किल से अपना गुजारा कर पाते हैं, थोड़ी बहुत जो कमाई होती है उनमें बड़े मुश्किल से उनका गुजारा हो जाता है। तो ये जो सर्विस सेक्टर्स है उसमें केवल एक कुछ ऐसे हिस्से होते हैं जो काफ़ी इम्पॉर्टेंट होते हैं, और बाकी जो है वो लेस इम्पॉर्टेंट बन जाते हैं, यानी वो ज़्यादा जीडीपी या ज़्यादा पैसा नहीं कमा पाते हैं, जिसके बारे में हम आने वाले सेक्शन में ज़्यादा जानकारी पा सकेंगे। वेयर आर मोस्ट ऑफ द पीपल एम्प्लॉयड, फिर अधिकतर लोग किस सर्विसेज में एम्प्लॉयड होते हैं? ग्राफ टू प्रेजेंट्स परसेंटेज शेयर ऑफ थ्री सेक्टर्स इन जीडीपी। नाउ यू कैन डायरेक्टली सी द चेंजिंग इम्पॉर्टेंस ऑफ द सेक्टर्स ओवर द 40 ईयर्स। तो ग्राफ टू में हम जरा एक नज़र फिराते हैं वापस से, 1973-74 वाला ग्राफ
और 2000 और 2013 और 2014 वाला ग्राफ, ब्लू में प्राइमरी, रेड में सेकेंडरी और ग्रीन में टर्शरी सेक्टर। तो हम 2013-14 से अगर हम कंपेयर करते हैं 1973-74 का, तो जो प्राइमरी सेक्टर है, प्राइमरी सेक्टर देखो कितना 40% जीडीपी जो प्राइमरी सेक्टर से ही आ रहा था, केवल 10-12% ये सेकेंडरी सेक्टर से आ रहा था और बाकी का जो रिमेनिंग जो है वह आ रहा था, यानी लगभग 48% जो थे वो सर्विस सेक्टर से या टर्शियरी सेक्टर से आ रहे थे। और हम 2013 और 14 में देखते हैं तो प्राइमरी सेक्टर केवल 12-15% है, सेकेंडरी सेक्टर फिर यही 20% के आसपास का होगा और जो मैक्सिमम जो है वह है टर्शियरी सेक्टर। तो इस प्रकार से एक बहुत बड़ी तरक्की की है टर्शियरी सेक्टर्स ने। अ रिमार्केबल फैक्ट अबाउट इंडिया इज दैट वाइल देर हैज़ बीन अ चेंज इन द शेयर ऑफ द थ्री सेक्टर्स इन जीडीपी, अ सिमिलर शिफ्ट हैज़ नॉट टेकन प्लेस इन एम्प्लॉयमेंट। ग्राफ 3 शोज द शेयर ऑफ एम्प्लॉयमेंट इन द थ्री सेक्टर्स इन 1972-73 and 2011 and 2012, the primary sectors continues to be the largest employer of even now। तो यहाँ हम क्या देखते हैं कि सर्विस सेक्टर इतना तरक्की कर रहा है, लेकिन जहाँ तक एम्प्लॉयमेंट की बात आती है, आज भी जो एम्प्लॉयमेंट जो है वो प्राइमरी सेक्टर में ज़्यादा है। ग्राफ 3 देखिए, ब्लू में वापस से हम प्राइमरी सेक्टर है, रेड में सेकेंडरी और ग्रीन में टर्शरी सेक्टर है। 1972-73 में मैक्सिमम 72-73% पॉपुलेशन जो थे वह प्राइमरी सेक्टर में थे, 11% जो है वो सेकेंडरी सेक्टर में और 15% जो है वो टर्शरी सेक्टर में। और 2011 और 2012 में हम देखते हैं तो भी 49% आज भी प्राइमरी सेक्टर में ही काम करते हैं, 24% जो है सेकेंडरी में कर रहे हैं और 27% जो है वो टर्शरी में करते हैं। तो आज भी प्राइमरी सेक्टर सबसे बड़ा एम्प्लॉयर है, सबसे ज़्यादा लोग जो है वो प्राइमरी सेक्टर में ही आज भी इन्वॉल्व हैं। सो व्हाई डिडंट अ सिमिलर शिफ्ट आउट ऑफ प्राइमरी सेक्टर हैपन इन केस ऑफ एम्प्लॉयमेंट? इट इज़ बिकॉज नॉट इनफ जॉब्स वर क्रिएटेड इन द सेकेंडरी एंड टर्शरी सेक्टर्स। तो प्राइमरी सेक्टर में आज भी इतने लोग एम्प्लॉयड क्यों हैं? क्योंकि सेकेंडरी और टर्शरी सेक्टर में जॉब अपॉर्चुनिटीज़ इतने नहीं बने थे। इवन दो इंडस्ट्रियल आउटपुट और द प्रोडक्शन ऑफ गुड्स वेंट अप बाय मोर देन 9 times ड्यूरिंग द पीरियड, एम्प्लॉयमेंट इन द इंडस्ट्री वेंट अप बाय अराउंड 3 times। द सेम अप्लाइज टू द टर्शरी सेक्टर एज वेल, वाइल प्रोडक्शन ऑफ द सर्विसेज सेक्टर rose by 14 times, employment in the service sector rose around 5 times। तो मेन कारण क्या है, जितनी तरक्की सेकेंडरी से और टर्शरी सेक्टर ने इंडस्ट्रियल वाइज में किया होगा, उतना वो एम्प्लॉयमेंट वाइज में उन्होंने नहीं किया है। एज अ रिजल्ट मोर देन हाफ द वर्कर्स इन द कंट्री आर वर्किंग इन द प्राइमरी सेक्टर, मेनली इन एग्रीकल्चर प्रोड्यूसिंग ओनली अ क्वार्टर ऑफ द GDP। इन कॉन्ट्रास्ट टू दिस, the secondary and the tertiary sectors produce 4/5 of the produce, whereas they employ less than half the people. Does this mean that the workers in agriculture are not producing as much as they could? What it means is that there are more people in agriculture than is necessary. So, even if you have a few people out, production will not be affected. In other words, workers in the agricultural sector are underemployed। तो हम क्या देखते हैं कि agriculture sector में बहुत सारे लोग जो है वो इसमें employed है, लेकिन उनका जो GDP, जो total GDP वो निकालते हैं, वो उनके population के हिसाब से बहुत कम पड़ जाता। तो क्या इसका क्या मतलब है कि agriculture sector में ज़्यादा production नहीं हो रहा है क्या? इसका क्या कारण है? तो मेन कारण ये है कि एग्रीकल्चर सेक्टर में जितने लोगों की ज़रूरत है उससे कहीं ज़्यादा लोग उसमें एम्प्लॉयड हैं, यानी बहुत बहुत सारे जो लोग हैं वो अंडर एम्प्लॉयड हैं।
जितना उनको काम मिलना चाहिए उतना काम उनको मिलता नहीं है। खेत छोटे होते हैं और लोग ज़्यादा होते हैं, तो उन खेतों में से अगर कुछ लेबर्स को हम निकाल भी लिए तो फ़र्क नहीं पड़ेगा। तो यहाँ पर डिस्गाइज अनएम्प्लॉयमेंट है। फॉर इंस्टेंस, टेक द केस ऑफ अ स्मॉल फार्मर लक्ष्मी ओनिंग अबाउट 2 hectares ऑफ अनइरीगेटेड लैंड, डिपेंडेंट ओनली ऑन रेन एंड ग्रोइंग क्रॉप्स लाइक जवार एंड अरहर। ऑल 5 मेंबर्स ऑफ हर फैमिली वर्क इन द प्लॉट थ्रू आउट द ईयर। वाई? दे हैव नोवेयर एल्स टू गो फॉर वर्क। यू विल सी दैट एवरीवन इज वर्किंग, नन रिमेन्स आइडल, बट इन एक्चुअल फैक्ट देयर लेबर एफर्ट गेट्स डिवाइडेड। ईच वन इज डूइंग सम वर्क बट नो वन इज फुली एम्प्लॉयड। दिस इज द सिचुएशन ऑफ अंडर एम्प्लॉयमेंट, वेयर पीपल आर अपेरेंटली वर्किंग बट ऑल ऑफ देम आर मेड टू वर्क लेस दैन देयर पोटेंशियल। दिस काइंड ऑफ अंडर एम्प्लॉयमेंट इज हिडन इन कॉन्ट्रास्ट टू सम वन हु डज नॉट हैव अ जॉब एंड इज क्लियरली विजिबल एज अनएम्प्लॉयड। हेंस इट इज ऑल्सो कॉल्ड डिस्गाइज्ड अनएम्प्लॉयमेंट। तो यहाँ पर एक उदाहरण दिया है लक्ष्मी का। लक्ष्मी की खेत है, लक्ष्मी के खेत में 5 लोग काम करते हैं, पूरे परिवार के 5 सदस्य काम करते हैं, सभी के सभी काम कर रहे हैं, लेकिन लक्ष्मी का खेत इतना छोटा है कि इन 5 के लिए उतना काम नहीं है जितना ये काम कर सकते हैं। तो इनकी जो एफर्ट्स है वो पूरी तरह से यूटिलाइज नहीं हो पाती है। तो हम दूसरे शब्द में क्या कह सकते हैं कि कई इनमें से कम 2 या 3 लोग जो है वो एक्चुअली अंडर एम्प्लॉयड है, या ये डिस्गाइज्ड अनएम्प्लॉयमेंट है। इनको लगता है कि ये काम कर रहे हैं लेकिन एक्चुअली ये कोई खास योगदान नहीं दे पा रहे हैं। नाउ सपोजिंग अ लैंडलॉर्ड सुकाराम कम्स एंड हायर्स 1 or 2 मेंबर्स ऑफ द फैमिली टू वर्क ऑन हिज लैंड। लक्ष्मीज फैमिली इज नाउ एबल टू अर्न सम एक्स्ट्रा इनकम थ्रू वेजेस। सिंस यू डू नॉट नीड 5 people टू लुक आफ्टर दैट स्मॉल प्लॉट, 2 people moving out does not affect production on the farm. In the above example, 2 people may move to work in a factory. Once again, the earning of the family would increase and they would also continue to produce as much from their land. तो लक्ष्मी के यहाँ पर अगर एक कोई लैंडलॉर्ड, कोई जमींदार अगर आता है, उदाहरण के तौर पे यहाँ पे सुकराम का नाम दिया है, सुकराम आता है और इनमें से 3 लोगों को या 2 लोगों को अपने काम पे, अपने खेत पर काम करने के लिए बुला लेता है। तो लक्ष्मी के खेत पे 3 लोग काम कर रहे हैं, 2 लोग कहीं और काम कर रहे हैं, तो यहाँ पर क्या हो गया, लक्ष्मी का फ़ायदा हो गया। फ़ायदा कैसा हुआ, क्योंकि जितना काम होना था खेत पे वो 3 लोग आराम से कर पा रहे हैं, उन पर कोई दबाव भी नहीं है। दूसरी बात यह है कि 2 लोग जो सुखराम के खेत पर काम करने गए उनको थोड़ा बहुत पैसा मिल जाएगा, तो उनका आमदनी बढ़ जाएगी, उनके आमदनी का साधन बढ़ जाएगा। अगर ऐसे ही 2 लोग जो है सुखराम के खेत पर ना जाते हुए भी ये कोई एक फैक्ट्री में अगर काम करेंगे तो भी इनका इसमें फ़ायदा हो जाएगा, क्योंकि जितना बड़ा खेत है वह 3 लोग आराम से काम कर सकते हैं। देर आर लैक्स ऑफ फार्मर्स लाइक लक्ष्मी इन इंडिया। This means that even if we remove a lot of people from agricultural sectors and provide them with proper work elsewhere, agricultural production will not suffer. The incomes of the people who take up other work would increase the total family income. This underemployment can also happen in other sectors. For example, there are thousands of casual workers in the service sector in urban areas who search for daily employment. They are employed as painters, plumbers, repair persons, and others doing odd jobs. Many of them don't find work every day. Similarly, we see other people of the service sector on the street pushing a cart or selling something where they may spend the whole day but earn very little. They are doing this work because they do not have better opportunities.
अच्छा, ऐसा नहीं है कि अंडर एम्प्लॉयमेंट सिर्फ एग्रीकल्चर सेक्टर में है। बहुत सारे, अगर हम शहर में देखते हैं तो ऐसे बहुत सारे जो लोग हैं जो ऐसे काम में एम्प्लॉयड है, जैसे प्लम्बर्स हो गया, पेंटर्स हो गए, हाँ, या जो छोटे मोटे जो काम कर लेते हैं या हाथ घड़ी चला लेते हैं, वो दिन भर एक जगह खड़े रहकर कुछ काम करते हैं या छोटा मोटा काम करते हैं, वो पूरा दिन लगाते हैं, लेकिन उनकी कमाई बहुत कम हो जाती है। तो जितना उन्हें एक दिन में कमाना चाहिए वो उतना पैसा कमा नहीं पाते हैं। तो ये वाला जो सेक्टर जो है, जो सर्विस सेक्टर जो है, ये भी एक प्रकार का डिसगाइज अनएम्प्लॉयमेंट है या अंडर एम्प्लॉयमेंट सेक्टर बन जाता है। अंडरस्टैंडिंग इकोनॉमिक डेवलपमेंट, हाउ टू क्रिएट मोर एम्प्लॉयमेंट। फ्रॉम द अबव डिस्कशन वी कैन सी दैट दे कंटिन्यूज टू बी कंसिडरेबल अनएम्प्लॉयमेंट इन एग्रीकल्चर। दे आर ऑल्सो पीपल हु आर नॉट एम्प्लॉयड एट ऑल। इन वॉट वेज कैन वन इंक्रीज एम्प्लॉयमेंट फॉर पीपल? लेट अस लुक एट सम ऑफ देम। टेक द केस ऑफ लक्ष्मी विथ अ 2 हेक्टर प्लॉट ऑफ अन इरीगेटेड लैंड। द गवर्नमेंट कैन स्पेंड सम मनी और बैंक्स कैन प्रोवाइड अ लोन टू कंस्ट्रक्ट अ वेल फॉर हर फैमिली टू इरीगेट द लैंड। लक्ष्मी विल देन बी एबल टू इरीगेट हर लैंड एंड टेक अ सेकेंड क्रॉप वीट ड्यूरिंग द राबी सीजन। लेट अस सपोज दैट 1 हेक्टर ऑफ वीट कैन प्रोवाइड एम्प्लॉयमेंट टू 2 पीपल फॉर 50 डेज, इंक्लूडिंग सोइंग, वाटरिंग, फर्टिलाइजिंग, फर्टिलाइजर एप्लीकेशन एंड हार्वेस्टिंग। सो 2 मोर मेंबर्स ऑफ द फैमिली कैन बी एम्प्लॉयड इन देयर ओन फील्ड। नाउ सपोज अ न्यू डैम इज कंस्ट्रक्टेड एंड कनाल्स आर डग टू इरीगेट मैनी सच फार्म्स। दिस कुड लीड टू अ लॉट ऑफ एम्प्लॉयमेंट जनरेशन विद इन द एग्रीकल्चरल सेक्टर इट सेल्फ, रिड्यूसिंग द प्रॉब्लम ऑफ अंडर एम्प्लॉयमेंट। तो हाउ कैन वी इंक्रीज एम्प्लॉयमेंट, किस प्रकार से हम एम्प्लॉयमेंट क्रिएट कर सकते हैं? तो यहाँ पर अगर सरकार लक्ष्मी जैसे किसानों के यहाँ पर थोड़ा पैसा लगा कर एक कुआं खोद कर दे दे, कुआं बना कर दे दे, या बैंक से इसको लोन मिल जाए कुआं खोदने का, तो लक्ष्मी के यहाँ भरपूर पानी आ जाएगा। वो केवल बारिश के ऊपर निर्भर नहीं रहेगी, तो वो एक और एक क्रॉप अपने खेत में उगा सकती है। रबी सीज़न में गेहूं का क्रॉप उगा सकती है। मान लेते हैं कि लक्ष्मी का जो 1 हेक्टर का जो खेत है, वहाँ पर 2 लोगों को 50 दिनों का एम्प्लॉयमेंट मिल जाता है। किस प्रकार से? उसमें खेतों में बी बोने में, पानी पहुँचाने में, फर्टिलाइजर्स स्प्रेड करने में, हार्वेस्ट करने में, इनको 50 दिनों का काम मिल जाता। तो 2 लोग, लक्ष्मी के खुद के परिवार के 2 सदस्य उसी के खेत में काम कर सकते हैं, है ना। और अगर कनाल बना लिए तो, और इरिगेशन में, इरिगेशन के द्वारा खेतों में पानी पहुंचा दिया तो हम और भी एम्प्लॉयमेंट जनरेट कर सकते हैं। लक्ष्मी के परिवार के अलावा उनके आसपास के जो लोग हैं वह भी लक्ष्मी के खेत पर आकर काम कर सकते हैं। नाउ सपोज लक्ष्मी एंड अदर फार्मर्स प्रोड्यूस मच मोर देन बिफोर, दे वुड ऑल्सो नीड टू सेल सम ऑफ दिस। फॉर दिस दे मे बी रिक्वायर्ड टू ट्रांसपोर्ट द प्रोडक्ट्स टू अ नियर बाई टाउन। इफ द गवर्नमेंट इन्वेस्ट सम मनी इन ट्रांसपोर्टेशन एंड स्टोरेज ऑफ क्रॉप्स एंड मेक्स बेटर रूरल रोड्स सो दैट मिनी ट्रक्स रीच एवरीवेयर, सेवरल फार्मर्स लाइक लक्ष्मी हु नाउ हैव एक्सेस टू वाटर कैन कंटिन्यू टू ग्रो एंड सेल दीज क्रॉप्स। दिस एक्टिविटी कैन प्रोवाइड प्रोडक्टिव एम्प्लॉयमेंट टू नॉट जस्ट द फार्मर्स बट ऑल्सो अदर्स सच एज दोज इन सर्विस लाइक ट्रांसपोर्ट एंड ट्रेड। तो अगर लक्ष्मी और लक्ष्मी के जैसे और भी जो किसान हैं उनके यहाँ कनाल के द्वारा, है ना, जो नहर होता है, नहर के द्वारा अगर पानी आ गया और उनके यहाँ पर इतना अनाज उग गया कि ना केवल वो अपने परिवार को उस अनाज से
उनका पेट भर सकते हैं, लेकिन उनके पास इतना अनाज बच जाता है कि वो मार्केट में उसको बेचने के काबिल बन जाते हैं। तो अगर सरकार ने स्टोरेज फैसिलिटीज़ बनाएं, अच्छे सड़कें बनाएं कि ताकि यहाँ पे मिनी ट्रक्स पहुँच सके, तो यहाँ पर एक और एक सर्विस जनरेट हो सकता है और भी लोगों को यहाँ पर एम्प्लॉयमेंट मिल सकती है। लक्ष्मीज नीड इज़ नॉट कन्फाइंड टू वाटर अलोन। टू कल्टिवेट द लैंड शी ऑल्सो नीड्स सीड्स, फर्टिलाइजर्स, एग्रीकल्चरल इक्विपमेंट्स एंड पंपसेट्स टू ड्रॉ वाटर। बींग अ पुअर फार्मर शी कैनॉट अफोर्ड मैनी ऑफ दीज, सो शी विल हैव टू बोरो मनी फ्रॉम मनी लेंडर्स एंड पे अ हाई रेट ऑफ इंटरेस्ट इन द लोकल बैंक। इफ द लोकल बैंक गिव्स हर क्रेडिट एट अ रीजनेबल रेट ऑफ इंटरेस्ट, शी विल बी एबल टू बाय ऑल दीज इन टाइम्स एंड कल्टिवेट हर लैंड। दिस मीन्स दैट अलॉन्ग विथ वाटर शी विल ऑल्सो नीड टू प्रोवाइड चीप एग्रीकल्चरल क्रेडिट टू द फार्मर्स फॉर फार्मिंग टू इम्प्रूव। वी विल लुक एट सम ऑफ दीज नीड्स इन चैप्टर 3, मनी एंड क्रेडिट। तो लक्ष्मी की समस्या केवल पानी नहीं है, है ना, उसको ज़मीन को सींचने के लिए और ज़मीन में बी बोने के लिए बीज भी तो चाहिए, फर्टिलाइज़र भी चाहिए, एग्रीकल्चर के इक्विपमेंट्स चाहिए, पंपसेट चाहिए। लेकिन बेचारी लक्ष्मी गरीब किसान है, उसके पास ये सब कहाँ से आएगा? तो वो क्या करती है, किसी बड़े ज़मींदार, किसी बड़े मालगुजार के पास जाकर पैसे बहुत हाई रेट ऑफ इंटरेस्ट में पैसे उधार लेती है। और अगर लोकल बैंक उसको एक क्रेडिट दे देगा रीज़नेबल रेट पर, तो वो ये सब खरीद भी पाएगी और अपने ज़मीन को अच्छे से सींच पाएंगी। तो इसका क्या मतलब निकलता है, पानी के अलावा हमें किसान को चीप एग्रीकल्चरल क्रेडिट भी पहुँचाना है और उनकी जो ज़रूरत है वो भी पूरी करनी है। इसके बारे में हम चैप्टर 3 में डिटेल में पढ़ेंगे, जिसका नाम रहेगा मनी एंड क्रेडिट। अनदर वे बाय विच वी कैन टैकल दिस प्रॉब्लम इज टू आइडेंटिफाई, प्रमोट एंड लोकेट इंडस्ट्रीज एंड सर्विसेज इन सेमी रूरल एरियाज वेयर अ लार्ज नंबर ऑफ पीपल मे बी एम्प्लॉयड। फॉर इंस्टेंस, सपोज मैनी फार्मर्स डिसाइड टू ग्रो अरहर एंड चिकपी, अ पल्स क्रॉप। सेटिंग अप अ दाल मिल टू प्रोक्योर एंड प्रोसेस दीज एंड सेल इन दीज इन द सिटीज इज़ वन सच एग्जाम्पल। तो एम्प्लॉयमेंट बढ़ाने का एक और तरीका क्या है कि यहाँ पर आप आइडेंटिफाई करो रूरल और सेमी रूरल एरियाज़ में कि किस प्रकार से हम एम्प्लॉयमेंट बढ़ा सकते हैं। उदाहरण के तौर पर, अगर हम खेतों के आसपास या गाँव के आसपास कुछ ऐसे मिल बना ले, जैसे दाल मिल बनाते हैं, दाल मिल की अगर दाल मिल खोले या दाल की फैक्ट्री खोले जहाँ पर दाल को छीलते हैं, उसको पॉलिश करते हैं, उसको स्टोर करते हैं, तो यहाँ पर एक और एक एम्प्लॉयमेंट का ज़रिया बन सकता है। खेतों में अगर सपोज़ दाल उगाई गई, पल्सेस उगाए गए, तो इस खेत के आसपास में कोई दाल मिल अगर होता है तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, लोगों को एक ओपनिंग मिल जाएगी, नौकरी के लिए एक अपॉर्चुनिटीज़ मिल जाएंगी, यहीं गांव के लोगों को नौकरी मिल जाएगी, आसपास के लोगों को नौकरी मिल जाएगी। यहाँ पर हम एक कोल्ड स्टोरेज खोल सकते हैं कि फार्मर्स क्या कर सकते हैं कि अपने जो खेत से जो अनाज उगता है वो ख़राब नहीं होना, सड़ना नहीं करके कोल्ड स्टोरेज में वो जाके उसको डिपॉजिट कर सकते हैं। ओपनिंग अ कोल्ड स्टोरेज कुड गिव एन अपॉर्चुनिटी फॉर फार्मर्स टू स्टोर देयर प्रोडक्ट्स लाइक पोटैटोज एंड अनियंस एंड सेल दम when the price is good. In villages near forest areas, we can start honey collection centers where farmers can come and sell wild honey. It is also possible to set up industries that process vegetables and agricultural produce like potato, sweet potato, rice, wheat, tomato, fruits which can be sold outside markets. This will provide employment in industries located in semi-rural areas and not necessarily in large urban centers. अगर कुछ किसान जो है वो जंगल के पास में इनका खेत रहेगा, तो यहाँ पर अगर हम हनी कलेक्टिंग सेंटर्स लगाते हैं, कोल्ड स्टोरेज बनाते हैं,
तो यहाँ पर जो किसान हैं वो खेत से या जंगल से वाइल्ड हनी कलेक्ट कर कर यहाँ ला सकते हैं, कोल्ड स्टोरेज में जमा कर सकते हैं। हाँ, फिर यहाँ पर उन्होंने अगर पटेटोज़ यानी आलू, रतालू, शकरकंद ऐसे अनाज अगर वो उगाते हैं तो एक कोल्ड स्टोरेज में लाके इसको जमा कर सकते हैं, और जब मार्केट में अच्छा उसके अच्छे दाम मिले तो इसे मार्केट में पुरा कर अच्छे मुनाफे पर कुछ पैसा भी कमा सकते हैं। वॉट ग्रुप्स ऑफ पीपल डू यू थिंक आर अनएम्प्लॉयड और अंडर एम्प्लॉयड इन योर एरिया? कैन यू थिंक ऑफ सम मेजर्स दैट कुड बी टेकन अप फॉर देम? तो इसके बारे में हम चर्चा अगले क्लास में, जो कि सैटरडे को आता है, हम अगले क्लास में इसके बारे में चर्चा करेंगे। आज के लिए इतना ही। स्टे होम एंड स्टे सेफ।